अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज ईद का दूसरा दिन और एक भाई के ये कार्गो जा रहे हैं 4 पीस गुजरांवाला के लिए। आप देख सकते हैं सुबह 7:15 का टाइम है और ये 4 पीस हैं जो हम भाई के लिए कार्गो करवाने जा रहे हैं। ईद के दिन भी, ईद का पहला दिन हमने छोड़ा है, ईद के पहले दिन कोई कार्गो नहीं हुआ। दूसरे दिन जो है ये भाई के लिए पार्सल रेडी है। ये कार्गो बॉक्स है जिसमें हमने इसको कार्गो करवाना है और ये माशाल्लाह 4 जंबो साइज़ के बच्चे 2 भाइयों ने मिल के मंगवाए हैं, कज़न्स हैं और ईदी इकट्ठी करके उन्होंने कहा जी हम ये बच्चे मंगवा रहे हैं। देखें माशाल्लाह चारों पीस हेल्दी एक्टिव। तो अगर कोई और भाई भी इसी साइज़ के बच्चे लेना चाहता है या इससे छोटे साइज़ के बच्चे लेना चाहता है तो वो रब्ता कर सकता है। हमारा रब्ता नंबर नोट करें 0324 4649 590। लोकेशन हमारी लाहौर में सदर बाज़ार।